दोस्तों नमस्कार। SDR एंटरटेन यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यदि आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि ऐसी वीडियो और इससे अच्छी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। साथियों, आज मैं आपको जो है गूगल इंडिक डाउनलोड करना सिखाऊंगा। कैसे हम गूगल से जो है हिंदी और इंग्लिश भाषा का उपयोग करते हुए लैंग्वेज को हम चेक कर सकते हैं। सबसे पहले साथियों हम जाएंगे प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में गए और वहाँ पे हम डालेंगे गूगल इंडिक। गूगल इंडिक, ये सबसे ऊपर आ गया गूगल इंडिक कीबोर्ड। अब हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे। ये इंस्टॉल हो रहा है। जब तक अब एक ही कीबोर्ड से आप हिंदी और इंग्लिश या और भी कोई भी लैंग्वेज आप समझ सकते हैं, कर सकते हैं। जैसे कि ये हो गया। अब हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इनेबल इन सेटिंग करेंगे और यहाँ पे ये जो हाइड हो रखा गूगल इंडिक, इसको क्लिक करेंगे और ओके करेंगे। तो अब सेलेक्ट इनपुट में नीचे इंग्लिश एंड इंडियन लैंग्वेज है, उसको क्लिक करेंगे। अब आपका ये हो गया। अब यहाँ सेलेक्ट इनपुट में जाएंगे, वापसी करेंगे। अब हम इसको जो है किसी भी ऐप्स में जाके कुछ भी लिखना है, वहाँ पे जाएंगे। जैसे मैंने मैसेज करना है हिंदी में, तो ऐसे ये आपका आ जाएगा। डाउनलोड होने के बाद ये कीबोर्ड आ जाएगा। अगर हम यहाँ क्लिक करके ये आया LIKHEN लिखे, ये वाला कीबोर्ड है जो जिसमें आप AUI से लिख सकते हो। और तीसरा ये है लिखे। इस तरीके से हम पहले वाला जो है सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम लिखते हैं SDR, तो SDR एंटर 10, ये आ गया आपका। जैसे SDR एंटर 10। अब आप इंग्लिश में लिखना चाहते हो तो ये जो बराबर में इसके क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ABCD। तो इस ABC से आप जो है लिख सकते हैं SDR एंटर 10। इस तरीके से जो है आप कोई भी भाषा इसमें यूज कर सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश, मराठी, सारी भाषाओं के बारे में इसमें बताया गया है। पंजाबी, राजस्थानी, सभी भाषाएं, जितनी भी हमारी भाषाएं हैं, सब इसमें हम प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप एक ही कीबोर्ड से हिंदी और इंग्लिश दोनों का यूज कर सकते हो। हिंदी के लिए ये आ गया, जैसे कि अब इसमें आप कौन सा भी अजीत, जैसे ये लिखा है AJIT अजीत, छोटी या बड़ा जौन सा भी आपको यूज करना है कर सकते हो। ठीक है। तो मैं समझता हूँ साथियों आप जो है इस वीडियो आपको पसंद आई होगी और एक नई जानकारी आपको मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको शेयर करें, कमेंट्स करें और अपने सभी दोस्तों से इसको जो है अपने सभी जानकारों से, जो भी लोग एंड्रॉयड फ़ोन यूज करते हैं, सबको शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।